नमस्ते दोस्तों। आज हम एक अनोखे सफर पर निकलने वाले हैं सौर मंडल के सबसे दिलचस्प ग्रहों की ध्वनि सुनने के लिए। क्या आपने कभी सोचा है कि अंतरिक्ष में ग्रह कैसे आवाज करते होंगे? चलिए आज हम आपको सुनाते हैं कुछ अद्भुत और रहस्यमयी ध्वनियाँ जो आपको हैरान कर देंगी। तो दोस्तों, ये थी कुछ अद्भुत ध्वनियाँ हमारे सौर मंडल के ग्रहों की। हमें उम्मीद है कि आपको ये सफर पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। अगर आपके पास कोई सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। धन्यवाद।